أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذريتا من حملنا معانو انه كان عبدا شكورا وقزينا الى بني اسرائيل في الكتاب لا تفسدونا في الارض مرتين ولا تعالونا علوا كبيرا فَإِذَا جَاءَ وَدْعُوا لَهُمَا بَعَثَ عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم لأنفسكم وإن أساتم فلها فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ لِيَسُوءُوا وُجُوهَكُمْ وَلِيَدْخُلُوا الْمَسْجِدَ كَمَا دَخَلُوا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَلِيُتَبِّرُوا مَا عَلَوْا تَتْبِيرًا أَسَاءَ رَبُّكُمْ يَرْجُوكُمْ وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا وَجَعَلْنَا جَهَنَّمَ لِلْكَافِرِينَ حَصِيرًا إِنَّ هَذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَمُ وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فما هنا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن فضل فإنما يضل عليها ولا تزر وزرا ووزرا أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا وكم أهلكنا من القرون من بعد النور وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا ومن كان يريد العاجلة أجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم أجعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كل نمادئهم هؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة الكبرى درجات وأكبر تفضيلا لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مذخورا وقضى ربك لا تعبدوا إلا إياه بالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم عالم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنما كان لأوابين الغفور وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا صدق الله العلي العظيم. عزیزان گرامی، عرصے دراز کے بعد جو سلسلہ قرآن مجید کی تلاوت اور ترجمہ اور مختصر تفسیر اور کچھ ایسی باتیں جو ضروریات زندگی سے وابستہ ہیں بیان کی جاتی تھیں تاکہ انسان اس دنیا کے ذریعے سے کچھ زاد آخرت کو حاصل کر سکے. آج جس سورے کا آغاز ہوا ہے وہ سورے بنی اسرائیل ہے. قرآن مجید کا 70th سورہ ہے. اس میں واقع معراج کو بیان کیا ہے، اس کی راہ اور ان چیزوں کی. جہاں پر پروردگار نے اپنی ایک صفت سے آغاز کیا ہے، سبحان الذی،
सुबहान तस्बी पाको पागिस्की के लिए इस्तेमाल होता है और इसका महल इस्तेमाल ताज्जुब का मौका होता है, जहां कोई ऐसी मंजिल आ जाए कि इंसान चौंक जाए। जहां तस्बी के माना में इस्तेमाल हुआ है, पाकिजगी के माने में इस्तेमाल हुआ है, वहीं जिससे गुफ्तगु की जा रही है, जिससे खिताब किया जा रहा है, इसके जरिए से उसे चौंका देना, मुतवज्जे कर देना, ये भी मुराद है। पाक पाकीज़ा है वो परवरदिगार जो अपने बंदे को रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गया। अब यहां पर आप देखें तो कुछ जुमले जो मुख्तसर तफसीर के तौर से मिलते हैं कि इन आयात में मेराज पैगंबर का जिक्र किया गया है, जिसके दो सफर थे। एक सफर मक्के से मस्जिद अक्सा तक और दूसरा मस्जिद अक्सा से आसमान की तरफ था। बाज़ मुफस्सरीन ने पहले सफर को असरा कहा और बाज़ दूसरे को मेराज और बाज ने दोनों को मेराज से ताबीर की, यानी दो हिस्सों में डिवाइड किया कि यहां से वहां तक मस्जिद अक्सा तक जाना असरा है, उसके बाद मेराज है, लेकिन बाज ने दोनों को मक्के से निकलना और मेराज की बुलंदियों पर पहुंचना, आसमान की बुलंदियों पर, इसे मेराज कहा। यह मेराज दर हकीकत जिस्मानी तौर पर वाकई हुई थी, क्योंकि बास का ये कहना है कि रसूलल्लाह की रूह गई थी, नहीं, सुबहान अल्लज़ी असरा बेअब्दही, जब इंसान के जिस्म से रूह निकल जाती है तो वो अब्द कहलाने का हकदार नहीं होता। आप देखें वो मुर्दा हो जाता है और जब तक उसके जिस्म में रूह होती है वो अब्द कहलाने का हकदार होता है। ये मेराज दर हकीकत जिस्मानी तौर पर वाकई हुई थी, जिसकी बेहतरीन दलील खुद लफ्ज़ अब्द है। सुबहान के जरिए मसले के काबिले ताज्जुब होने का इजहार किया और खुद सरकार दो आलम का भी बयान है कि मुझे बुराक नामी सवारी पर ले जाया गया। और जाहिर है ये सारी बातें जिस्मानी सफर ही में हो सकती हैं, रूहानी सफर में नहीं। आप अगर ख्वाब में एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो मालूम यह हुआ कि उसमें न सवारी की जरूरत पड़ती है, न बुराक की जरूरत पड़ती है, किसी चीज की। अभी मस्जिद में बैठे आंखें बंद हुई तो मालूम हुआ कि हम कहीं दूसरी जगह की सैर कर रहे हैं। तो ये पैगंबर की मेराज जो हुई थी वो जिस्मानी हुई थी, जिस्म और रूह दोनों गए थे। और इस सिलसिले में हजरत आयशा की तरफ ये निस्बत कि जिस्म रसूल बिस्तर पे था, ये सिर्फ एक इफ्तरा झूठ जो उनकी तरफ निस्बत दी जा रही है वो झूठ है, इसलिए कि इनकी शादी हिजरत के बाद हुई है। हिजरत के बाद ये जौजियत में आई, जिस टाइम मेराज हुई है इस टाइम इनके घर में ये थी ही नहीं। तो सबसे बड़ी चीज यही है कि ये इफ्तरा है, गलत है। रावी ये भी नहीं देखता है कि भाई जिस वक्त की ये मस्जिद में बात हो रही है आया ये शख्स मस्जिद में था कि नहीं था। तो ये इनकी शादी हिजरत के बाद हुई है, 11-2 हिजरी में जब हिजरत हुई है रसूलुल्लाह की, उस वक्त ना कि उससे पहले। मेराज हिजरत से पहले एक वाकया है, चाहे 27 रजब को हो या बरवायत 17 रबी अव्वल, एक रबी अव्वल की भी रवायत मिलती है हिजरत की, लेकिन सने हिजरत तो एक ही है, सने हिजरत एक ही है। अगर तारीख में इख्तलाफ भी सही तो हिजरत से पहले इनकी शादी नहीं, मदीने में आने के बाद ये जौजियत में आई।
अभी मामला पहले का है। इस वक्त इनके घर या बिस्तर में होने का कोई सवाल ही नहीं होता है। वाजे रहे कि मस्जिद अक्सा एक मोहतरम और मुकद्दस मकाम है जिसे कबीले पियुसीन ने आबाद किया था और इसका मरगज सीवानी नामी पहाड़ था। 2500 काफ मीम में सालिम ब्यूसी ने इसे आबाद किया था और इसके बाद मुसलमानों ने इस इलाके में मस्जिदें बनाई। इब्तदाए बेसत में मक्के की जिंदगी में और फिर मदीने में आकर 13 माह तक मुसलमानों ने इसी की तरफ नमाज पढ़ी। मदीने में भी जब आए हैं तो 13 महीने, एक साल एक महीने जो है मस्जिद अक्सा ही की तरफ नमाज हुई। 2 हिजरी में तहवील क़िबला हुआ। हिजरत करके आए, जब साल पूरा हुआ तो पहले ही महीने में तहवील, दूसरी हिजरी चालू हुई, जिसको खुद कुरान कहता है कद नरा तकल्लुब वजहका फिस समा फलिनुवल्लियन्नका क़िबलतल तर्ज़ा। ऐ रसूल, हमने बार बार आपके चेहरे को आसमान की जानिब देखा, हम आपकी मर्जी के मुताबिक क़िबले को बदले देते हैं। तो ये जो है दूसरी हिजरी में हुआ। मस्जिद अक्सा की बेहुरमती मुसलमानों और ईसाइयों का मुश्तरका मसला है, लेकिन अफसोस कि 1967 में अमेरिका और बरतानिया की साजिश से इस पर यहूदियों का कब्जा हो गया और इसमें रक्स और महफिलें कायम हो गईं। ये इलाका इसराइली हुकूमत में शामिल होकर मुसलमानों और उनके हुक्काम की बेगैरती का मलसिया पड़ो। तो यहां तक बात समझ में आ गई होगी कि हमने जो है रातों रात मस्जिद अक्सा से ले गए मस्जिद हराम तक और बाबरकत बनाया ताकि हमने इसे अपनी निशानियां दिखाएं, किसको? रसूल को। बेशक वो परवरदिगार सबकी सुनने वाला और सब कुछ देखने वाला। हमने मूसा को किताब अता की और उस किताब को बनी इसराइल के लिए हिदायत बना दिया। खबरदार, मेरे अलावा किसी को अपना कारसाज न बनाना। ये बनी इसराइल इनकी औलादें हैं जिनको हमने नूह के साथ कश्ती में उठाया था, जो हमारे शुक्रगुजार बंदे थे। यानी नजात वही पाए थे जो शुक्र करने वाले थे। उन्हीं के मुकद्दर में लिखा परवरदिगार ने कि ये कश्ती में आ जाए। हर इंसान के नसीब में नेकियां नहीं होती हैं, अच्छाइयां नहीं होती हैं, कितने भी अस्बाब फराहम हो जाए। और हमने बनी इसराइल की किताब में ये इत्तला भी दे दी थी कि तुम जमीन में 2 मर्तबा फसाद करोगे और खूब बुलंदी हासिल करोगे। ऐसा नहीं कि फसादी इंसान जो है बुलंदी नहीं हासिल कर सकता। बनी इसराइल ने हासिल की है, अल्लाह ऐलान कर रहा है। इसके बाद जब पहले वादे का वक्त आ गया तो हमने तुम्हारे ऊपर अपने उन बंदों को मुसल्लत कर दिया जो बहुत ही सख्त किस्म के जंगजू थे। उन्होंने तुम्हारे दियार में चुन चुर कर तुम्हें मारा और ये हमारा वादा था कि हम ऐसा इंतकाम लेंगे। इसके बाद हमने तुम्हें दोबारा इन पे गलबा दिया, अमवाल और औलाद से तुम्हारी मदद की, माल भी दिया, औलाद भी दी और तुम्हें बड़े बड़े गिरोह वाला बनाया। अब तुम नेक अमल करोगे तो अपने लिए और बुरा करोगे तो अपने लिए। साफ साफ परवरदिगार ने सब कुछ बता दिया। इसके बाद जब दूसरे वादे का वक्त आ गया तो हमने दूसरी कौम को मुसल्लत कर दिया ताकि तुम्हारी शक्लें बिगाड़ दे, मस्जिद में इस तरह दाखिल हो जिस तरह पहले दाखिल हुए थे और जिस चीज पर भी काबू पा लें उसे बाकायदा तबाह बर्बाद कर देते थे। ये इनकी सिफतें ये थी। उम्मीद है कि तुम्हारा परवरदिगार तुम पर रहम कर दे, लेकिन अगर तुमने दोबारा फसाद किया तो फिर
सज़ा देंगे, और हमने जहन्नम को काफिरों के लिए कैद खाना बना रखा है। चाहे जितनी नेकी कर ले, चाहे जितनी अच्छाई कर ले, आखिरी नतीजा जहन्नम। बेशक ये कुरान उस रास्ते की हिदायत करता है जो बिल्कुल सीधा, यानी कहीं कहीं कुरान बिल्कुल खुल के गुफ्तगू करता है, कोई छिपा हुआ नहीं। कुरान मजीद एक सीधे रास्ते यानी सिरात मुस्तकीम की रहनुमाई करता है जिसके दलायल हसब ज़ैल। कैसे करता है? इस्लाम दीन फितरत है, इसके जुमला अहकाम फितरत इंसानी के मुताबिक, बास चीज़ें हमारी फितरत के मुताबिक है। ख्वाहिशात को देखें, अक्ल को देखें, निगाहों को देखें, इसी एतबार से परवरदिगार ने कानून को वज़ा किया, बनाया। दूसरे, इस्लाम इल्म पर ईमान रखता है, उसके जुमला अहकाम फितरत इंसानी के मुताबिक। तीसरे, इस्लाम अक्ल को दावत फिक्र देता है कि कहीं अक्ल के खिलाफ तो नहीं है, नहीं, इसके भी मुताबिक है। इस्लाम आज़ादी फिक्र का हामिल है और हर शख्स को अपनी बात पेश करने की इजाज़त है। ऐसा नहीं है कि जो कुछ हम कहते चले जाएं आप उसे मानते चले जाएं, नहीं, अगर उसे अक्ल कबूल करती है, अकली दलायल हमारे पास हैं और उसके सिलसिले में नस इलाही नस मासूमीन मौजूद है तो हमें कबूल कर लेना चाहिए, लेकिन अक्ल का इस्तेमाल करना चाहिए। चौथे, इस्लाम किसी फर्दी जमात के साथ मखसूस नहीं है, वो एक आफाकी और कायनाती निज़ाम है। इस्लाम जिहाद की दावत देता है, जिल्लत की जिंदगी से इज्जत की मौत को बेहतर जानता है। इस्लाम पहले सारी मिल्कियत को खुदा के लिए करार देता है और फिर वहीं से मलकूतियत को तकसीम करता है। जो कुछ हमारा है, आँख, हाथ, पैर, जबान, हमारे मालो असबाब, सब अल्लाह की मिल्कियत है, हमारा कुछ नहीं है। मालिक यौमिद्दीन, सब उसकी मिल्कियत में है, और उसके बाद वो जो है इसी मिल्कियत को तकसीम करता है, बांटता है, इख्तियारात देता है। इस्लाम जिंदगी के साथ चलता है और हर दौर के हालात के एतबार से कवानीन में इम्कानी लचक पैदा करता है, यानी हालात और तकाजे को देखते हुए इस्लाम में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बदलती भी हैं। हर चीज़ हतमी नहीं है, हालात को देखते हुए आप देखें ये मराजे की क्यों ज़रूरत पड़ती है, वरना जो एक मर्जा बता गया था वही काफ़ी था, फिर इश्तियात करने की क्या ज़रूरत, उसी एक से काम चलता रहता, नहीं। चूंकि अल्लाह ने इसके अंदर लचक को रखा है, लिहाजा इन चीजों पर हमें ध्यान देना चाहिए। बेशक ये कुरान उस रास्ते की हिदायत करता है जो बिल्कुल सीधा है, और सीधा रास्ता इन आठ वजूहात को कहते हैं जो हमने अभी आपके सामने बयान किया। जो नेक आमाल बजा लाते हैं उनके लिए बहुत बड़ा अजर है, और जो लोग आखरत पर ईमान नहीं रखते उनके लिए हमने एक दर्दनाक अजाब मुकर्रर कर रखा है। इंसान कभी कभी अपने हक में भलाई की तरह बुराई की दुआ मांगने लगता है, पता ही नहीं चलता कि वो भलाई की दुआ मांग रहा है कि बुराई की मांग रहा है, मांगने लगता है। इंसान बहुत जल्दबाज वाक़ हुआ है और हमने रात और दिन को अपनी निशानी करार दिया है, फिर हम रात की निशानी को मिटा देते हैं और दिन की निशानी को रोशन कर देते हैं ताकि तुम अपने परवरदिगार के फजल व इनाम को तलब कर सको और साल और हिसाब के आदात की निशानी को रोशन कर देते हैं
ताकि तुम अपने परवरदिगार के फजल व इनाम को तलब कर सको। हमने हर शय की तफसील के साथ बयान कर दिया। हमने हर इंसान के नामे आमाल को उसकी गर्दन में आवेजा कर दिया, लटका दिया है, और रोजे कयामत उसे एक खुली हुई किताब की तरह पेश कर दिया जाएगा। जैसे हम गले में तावीज पहनते हैं, बस ऐसे ही नामे आमाल को इसके गले में लटका दिया जाएगा। कयामत में आराम से बंदा उसे पढ़ सकेगा। अब अपनी किताब को पढ़ लो, आज तुम्हारे हिसाब के लिए यही काफी है, यही काफी है। जो शख्स भी हिदायत हासिल करता है वो अपनी अपने फायदे के लिए करता है, और जो गुमराही अख्तियार करता है वो भी अपने ही नुकसान के लिए करता है। और कोई किसी का बोझ उठाने वाला नहीं है। हम नमाजें नहीं पढ़ेंगे, हम रोज़ा नहीं रखेंगे। आप देखें, रोज़ ज़ियारत होती है, रोज़ मौलूद होता है, और उसके बाद चालीसवां हो जाता है, फिर क्या होता है? वही जो रोज़ होता है। तो अगर हम आमाल करेंगे तो अपने लिए करेंगे, दूसरे के लिए नहीं। लिहाजा जो कुछ हम अपने लिए कर जाएंगे वही हमारे लिए फायदेमंद होगा। ये बहुत बड़ी खुशकिस्मती है कि हम इस उम्र में 60 साल में 65 साल में अपना वक्त थोड़ा सा निकाल कर आते हैं, बैठते हैं कि देखें अल्लाह क्या कह रहा है, कुरान हमें क्या दर्स दे रहा है, मासूमीन क्या बता रहे हैं। ये बहुत बड़ी नेमत है, वरना लोगों के पास बहुत वक्त पड़ा है, बातों में इधर उधर बैठ के वक्त गुजार देते हैं, और कब उधर से मलकुल मौत आ जाए नहीं पता है, इस दुनिया से उस दुनिया मुराजियत कर जाए कुछ नहीं पता है। हकीकत में ये नमाज के बाद जहां सारी दुआएं मांगते हैं, वहीं ये भी दुआ करते रहना चाहिए कि परवरदिगार, जो अफराद मजलिस में शिरकत करते हैं, दर्स में शिरकत करते हैं, परवरदिगार इस नेमत को हमारे ऊपर जारी और सारी रखना, आखिरी वक्त तक इस नेमत को हमारे ऊपर बरकरार रखना। बहुत बड़ी नेमत है कि हम इस उम्र में दीन को हासिल करने की कोशिश करें, शरीयत को जानें, अहकामे दीन को जानें। बहुत बड़ी नेमत है। इसी तरीके से आप देखें, कभी कभी ऐसा होता है कि मजलिस होती है, आंसू नहीं आता। शहजादी का जुमला है कि अगर सरकार सैयदुश्शुहदा की मजलिस में मसाइब में रोना ना आए तो उसे नमाज में दुआ करना चाहिए कि परवरदिगार तूने बहुत बड़ी नेमत से महरूम कर लिया। ये जहां हमारी शिफात का जरिया है, वहीं खुद सरकारे सैयदुश्शुहदा के जख्मों का मरहम है। तो ये बहुत बड़ी खुशनसीबी है कि हम मजलिस में पहुंच सकें, नमाज में पहुंच सकें, जहां दीनी दर्स की बात है, कुछ दीन की बातें मिलने वाली हैं, वहां पहुंच सकें, और हम इस उम्र में जो है अल्लाह की तरफ रागिब रह सकें। इसलिए कि शैतान सोया नहीं है, वो बिल्कुल सिरात मुस्तकीम पर बैठा हुआ है। कहता है कि बहकाएंगे और बहकाता। लिहाजा हमें भूलना नहीं चाहिए। तो मालूम यह हुआ कि कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा। आप देखें, 40 दिन 50 दिन के बाद इंतकाल हो जाता है, क्या होता है? कुछ भी नहीं। अगर हमने नमाजें नहीं पढ़ी, रोजे नहीं रखे, खुदा न खास्ता किसी के मकरूज हैं, हम ज़कात सदका खैरात कुछ हमारे जिम्मे है, तो अब कौन अदा करने वाला? मासूमीन के यहां देखें, वसीयत करके गए कि हमारा तरका तुम इसको अदा कर देना। इसलिए कि बहुत बड़ी चीज है, अगर हम किसी के एक दीनार के भी मकरूज हैं, 70,000 मकबूल नमाजें हमारी लेके उसे दे दी जाएंगी। लिहाजा
हमको अपना बोझ खुद उठाना है। औलाद करेगी, दामाद करेगा, बेटी करेगी, भाई करें, कोई कुछ नहीं। आप अपनी निगाहों से, आंखों से देख रहे हैं कि कौन किसके साथ क्या कर रहा है। ये जो दो चार दिन होता भी है, ये भी कुछ समाज और माशरे की खौफ से, डर से, लोग क्या कहेंगे। अजीजाने गिरामी, खाली फातिहा पढ़ लिया ऐसा नहीं कि इसका कोई सवाब नहीं, बेहद सवाब है, लेकिन यहीं पे जिम्मेदारी नहीं पूरी हो जाती। सबसे पहले हमारे नामे आमाल में वाजिबात देखे जाते हैं। जब हमारा नामे आमाल चेक होगा तो वाजिबात देखे जाएंगे। अब वाजिबात में हमने नमाजें नहीं पढ़ी, रोजा नहीं रखा, हज नहीं किया वाजिब था, खुम्स नहीं निकाला, जकात नहीं दी, हम बिल मारूफ है नहीं, अनिल मुनकर है, तवल्ला है, तबर्रा है, ये सारी चीजें हैं कि नहीं। तो कम से कम अपनी जिंदगी में एक मरतबा नजर डालना चाहिए कि ये जो हमारे ऊपर वाजिबात हैं, हमने इसमें से कितना अदा किया। हमारी औलादें ही सब करेंगी कि हमें भी कुछ करके जाना। कोई किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। और हमने भी किसी करिए को हलाक करना चाहा तो उसके सर्वतमंदों पर अहकाम नाजी कर दिए और उन्होंने उसकी नाफरमानी की, तो हमारी बात साबित हो गई और हमने उसे मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद कर दिया। यहां मुतरफीन सिर्फ मालदार का नाम नहीं बल्कि ऐश परस्तों का नाम भी है कि कुछ तो मालदार होते हैं, कुछ सिर्फ आराम को पसंद करते हैं। मालदार तो नहीं है लेकिन वो कुछ नहीं करना चाहते, हर दम बस किसी सूरत से आराम मिल जाए, कोई कमाने वाला मिल जाए, कोई खिलाने वाला मिल जाए, हम दिनों रात सोते रहे। इसका जिक्र आठ मकामात पर आया, हर जगह मजम्मत के साथ आया है मुतरफीन की वजह से। सारे करिए तबाही का राज शायद ये है कि अहले करिया इनको बर्दाश्त करते हैं और इनके खिलाफ आवाज नहीं बुलंद करते, उनका एहतराम करते हैं, इन्हें वोट देते हैं और इस तरह सब उनके शरीक जुल्म और फिर मुस्तहक़े अज़ाब हो जाते हैं। रवायत में वारिद है कि हक के बारे में चुप रहने वाला गूंगे शैतान के मानिंद है और जुल्म पर राजी हो जाने वाला खुद भी जालिम है। यानी उस करिए पर क्यों अजाब नाजिल किया? मालदारों की वजह से और मुतरफीन, दो मानों में इस्तेमाल हुआ मुतरफीन, यानी जो बस्ती के मालदार थे वो और जो ऐश परस्त थे। भैया ये मालदार हैं, इन्हें हम इनकी इज्जत नहीं करेंगे, तकरीम नहीं करेंगे तो हमारा काम कैसे चलेगा, इनका हम बाइकॉट नहीं कर सकते, अगर ये किसी चीज में मैदान में आ गए तो इनका सपोर्ट भी करना है। तो इनकी वजह से चूंकि उन्होंने जो भी जुल्म और गुनाह किया था, हमने बगैर चूँ चिरा के उनकी बैत कर ली, उनके हाथों पे हाथों को रख दिया। तो अल्लाह ने 10 मकामात पे मुतरफीन का लफ्ज कुरान में इस्तेमाल किया कि इनकी वजह से बस्ती पे अजाब नाजिल हुआ, मालदार और ऐश परस्तों की वजह से, क्योंकि जितने थे वो सब गूंगे बैठे थे, वो जो भी करें कुछ नहीं करते थे। लिहाजा अम बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर इसीलिए वाजिब है कि हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। बावाज़े बुलंद नारे सलवात। इज़्ज़ाने गिरामी, बहुत दिनों के बाद, जिसे कहिए तकरीबन 1.5 साल तो हो ही गए होंगे दर्स को बंद हुए, आ चुकी दूसरा दर्स है और मेरे लिए पहले ही है, लिहाजा हमेशा ये मैंने किया कि कुछ, चूंकि कुरान मजीद की तिलावत हुई सूरह बनी इसराइल की और उसके कुछ मवारिद आपकी खिदमत में अर्ज करने की सआदत हासिल किया, 6 से 7 मिनट आपकी खिदमत में अर्ज करना है कि हम कुरान की अजमत को समझें
कुरान बहुत ही अजीम है। छठे इमाम फरमाते हैं जो कोई कुरान की तिलावत को सुने, अभी हम तिलावत कर रहे थे, आप लोग सुन रहे थे, पता नहीं कितने लोग टीवी पे सुन रहे होंगे, जो भी कुरान मजीद की तिलावत को सुने उसके हर हर्फ के बराबर, हर हर्फ के बराबर एक हसना, एक नेकी लिखी जाती, एक गुनाह खत्म होता और एक दर्जा बुलंद होता है। और जो कुरान को देखता है, अभी हम तिलावत कर रहे हैं, ये कुरान सामने रखें, कम से कम कुरान को खोल लें, एक सुनने का सवाब मिल जाएगा, एक देखने का कुरान सवाब मिल जाएगा, एक एक नेकियां और लिखती जाएंगी, एक एक गुनाह और माफ होते जाएंगे और एक एक हंसना और लिखा जाता रहेगा। जो कोई किसी को कुरान का एक हर्फ पढ़ाए, पढ़ाने का भी बहुत सवाब, तो अल्लाह उसके नाम आमाल में दस नेकियां लिखता है और दस गुनाह माफ करता है और दस दर्जात बढ़ाता चला जाता है। छठे इमाम फरमाते हैं जिस घर में मर्द मुसलमान कुरान पढ़ता है, घर में हम कुरान की तिलावत कर रहे हैं, जिस घर में भी कुरान मजीद की तिलावत होती है, अहले आसमान उस घर को उस शौक की नजर से देखते हैं, शौक भरी नजरों से देखते हैं, जिस तरह जमीन वाले सितारों को देखते हैं। कहीं आप निकल जाएं शहर से बाहर, जहां थोड़ा सा अंधेरा हो, छत पे चले जाएं, उसके बाद देखें रात की तारीकी में कैसे सितारे जगमगाते हैं, वैसे ही अहले आसमान वाले उन घरों को हसरत व याद से देखते हैं, मोहब्बत भरी नजरों से देखते हैं, जिस घर के अंदर कुरान की तिलावत होती है। छठे इमाम फरमाते हैं जिसने कुरान पढ़ा वो गनी हो गया, दो मानों में, दुनियावी एतबार से भी उखरवी एतबार से भी, इसलिए कि जिसका राबता कुरान से मुस्तहकम होता चला जाएगा उसका खुद ब खुद दुनिया वालों से राबता मुनकता होता चला जाएगा, इसलिए कि जिसके पास बड़ा सहारा होता है वो छोटे सहारे की तरफ मुतवज्जे नहीं होता, उसके बाद कोई फकीरी नहीं, यानी कुरान से वाबस्तगी के बाद जो गना है इसके बाद कोई फकीरी नहीं है, और अगर इसके बाद भी फकीरी है तो फिर समझ जाइए कि हमारे मुकद्दर में गना है ही नहीं, मालदारी है ही नहीं। जो शख्स बहालते जवानी, जवान है, खेलना भी है, टहलना भी है, दोस्तों के साथ भी जाना है, बहालते जवानी कुरान पढ़ेगा तो कुरान इसके गोश्त और खून में दाखिल हो जाएगा। आप गोश्त को पकाते हैं कि नहीं? क्या गोश्त के अंदर कोई लज्जत है? आप गोश्त काट के लेके आइए, किसी भी चीज का कच्चा चखिए, आप उसमें नमक डालते हैं, मिर्चे डालते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, और जब धीरे धीरे इसे पकाते हैं तो गोश्त के अंदर ये पैवस्त हो जाता है। भाई यही कैफियत है, जब जवान कुरान मजीद की तिलावत करता है तो जैसे इस हांडी में जो है गोश्त में सारी चीजें सरायत कर जाती हैं, वैसे इंसान के लहू और जिस्म में कुरान पैवस्त हो जाता है। कुरान ही कुरान, हर मंजिल के लिए उसे कुरान कुछ ना कुछ नसीहत करने के लिए आमादा हो जाता है, तैयार हो जाता है। पैगंबर के साथ रहेगा, खुदा उसको अपने बरगुजीदा, यानी वो जवान जिसने जवानी के हालत में कुरान की तिलावत की, उसको रोजे कयामत अजाब से रोकने वाला बन जाएगा और कहेगा अए मेरे रब, हर अमल करने वाले को उसका अजर मिल गया, अजर तक पहुंच गया, सिवाय मुझ पर अमल करने वाले के, बस इससे बेहतर अता कर। उसे दो हुल्ले अता किए जाएंगे, जन्नती लिबास पहनाए जाएंगे, उसके सर पर ताज करामत रखा जाएगा उस जवान के ऊपर। आया हमने तुझे राजी कर दिया, कुरान कहेगा नहीं नहीं, अय मेरे रब, मैं इसके लिए इससे ज्यादा चाहता हूं,
यानी जवानी की बहुत अहमियत है। हालत जवानी में अगर हमने कुरान से राबता कायम मजबूत मुस्तहकम रखा है तो यही कुरान हमारे लिए अल्लाह से मुतालिबा करेगा मैदान मशर में। फिर इसका नाम है आमाल दाहिने हाथ में दिया जाएगा, इससे कहा जाएगा कुरान को पढ़ता जा इस जवान को और बुलंदीए दर्जा को हासिल करता चला जा, पर ये कुरान मजीद की तिलावत करता चला जाएगा और बुलंदीए दर्जा को हासिल करता चला जाएगा, यानी तिलावत के साथ साथ हिफ्ज कुरान की भी फजीलत, यानी वहां भी कुरान जितना ज्यादा पढ़ेगा उसके सर पे ताज इकरामत रखा जाएगा सब कुछ, फिर वो कुरान मुतालिबा करेगा परवरदिगार इसे और इसे और इसे और, नामे आमाल जिसके दाहिने हाथ में दे दिया जाएगा गोया उसे जन्नत जाना है। तो अब इससे बेहतर उससे कहा जाएगा अब तू परवास कर अब तू, तो ये चीजें हुई। यहीं पे दुआ करते हैं परवरदिगार हम सबको अहले बैत की सीरत पे चलने की तौफीक इनायत फरमा, मजारात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, उलमाए अल्लाम के सायों को हमारे सरों पे बाकी फरमा, इमाम के जहन में ताजील फरमा, हम सबको उनके ऐवान अनसार में शुमार फरमा। व तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, एक मरतबा सूरह हम्द और तीन मरतबा सूरह तौहीद की तिलावत फरमा कर अपने अपने मरहूमीन की रूह को इशारा फरमा।